ये देखो दोस्तों, पक्षियों में कितनी समझ होती है। देखो कान ने उस मछली को सीधा कर दिया, वो जिंदा हो गई। और इस बगले को देखो, इसने वो मछली को उठाया क्योंकि वो कम पानी में थी। अब देखना वो ज़्यादा पानी में छोड़ देगा और मछली बच जाएगी। ये देखो, ये देखो, उसने ज़्यादा पानी में छोड़ा, वो मछली बच गई। ऐसे ही समझ यार इंसानों भी होनी चाहिए। अगर बेजुबानों में इतनी समझ है तो इंसानों में क्यों नहीं। तो इसलिए समझदार बनो यार।